किरदार देखिए, पर्दा तो पर्दा ही होता है एट द एंड ऑफ द डे, क्योंकि कैमरा हमारे लिए तो आप आजकल मोबाइल में भी देख लेते हो और 70 mm पर भी देख लेते हो. सो आई डोंट थिंक वो मीडियम या फिर अरे ये टेलीविजन का कैमरा है, ये फिल्म का कैमरा है, ऐसा हम आर्टिस्टों के लिए तो नहीं होता है. द ओनली थिंग आई थिंक इज जब अनिल कपूर इतने बड़े जो एक मेगा स्टार है और एक इतने बड़े सुपरस्टार है, अगर वो एक सीरियल कर सकते हैं तो मतलब हमारे तो क्या कहने हैं, मैं तो कुछ बोल ही नहीं सकती उस बारे में. बट एक किरदार, जैसे आपने पूछा कि एक किरदार को निभाना कितना मुश्किल होता है, आई थिंक हर किरदार बहुत ही मुश्किल, और फिर जब आप उसे निभाते हो फिर बहुत ही आसान हो जाता है, क्योंकि फिर आपको लगता है अरे ये तो बहुत आसान कर लिया मैंने, इसमें कुछ और शायद मैं कर सकती थी, लेकिन वो समय निकलता जाता है आपके हाथ से. आई थिंक फॉर मी अंतरा द कैरेक्टर दैट आई एम प्लेइंग इज़ वेरी वल्नरेबल, इज़ वेरी फ्रजाइल, और ऐसा किरदार मैंने कभी निभाया नहीं है. पूरी सीरीज़ में आप देखेंगे कि अनिल सर से लेके द कॉप्स एंड एवरीबडी इज़ अ वेरी स्ट्रॉन्ग हेडेड कैरेक्टर. साक्षी तन्वर जी एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग हेडेड कैरेक्टर निभा रही है, बट अंतरा इज़ अ वेरी फ्रजाइल, कन्फ्यूज एंड अ वेरी वल्नरेबल कैरेक्टर इन द एंटायर सीरीज़ आई फील. Oh, Kapil Sharma. I love that show and I love Kapil Sharma. But I think कहीं ना कहीं मुझे मौका नहीं मिला उस शो पर जाने का. But it's just the start, मुझे ऐसे लगता है 24 season 2 is just the start, and आगे बहुत ऐसे मौके आएंगे कि उनके शो पर जा सकूँ, and that's about it. Oh, sorry. उनको नहीं देखूँ यही पूछ रहे हैं इसलिए. अच्छा कपिल शर्मा के शो का हर किसी बड़ी बड़ी फिल्मों पे, बड़े बड़े सीरियल्स पे, बड़े बड़े स्टार्स पे बहुत फ़र्क पड़ सकता है. एंड जैसे मैंने आपसे कहा कि आई लव दैट शो, मतलब मैं और मेरी पूरी फैमिली बैठ के वो शो देखते हैं, एंजॉय करते हैं. सो आई एम श्योर कि जैसी हमारी एक फैमिली है, बड़ी सारी ऐसी फैमिलीज़ है जो ये शो एंजॉय करती है, एंड आई एम श्योर कि हर कोई वहाँ पे सिर्फ मजाक करने, मजाक बनने जाता है, एंड आई थिंक नथिंग लाइक इट. For the viewers, I just want to say one thing, that this season is going to be much, much more, what do you say, dhammakedar and much more spicier for all you guys. So don't forget to watch 24 season 2. That's about it. Thank you. Oh, yes, my friend is doing a part in it. Okay. Just tell us a few things about this film. It's a personal thing. Okay. You don't have to say it. Hey everybody, good evening. एक तो बहुत ज़्यादा नर्वस हूँ. After more than a decade, I'm coming back, and I'm so excited to be back with 24. There's no better way to get back than alongside with Mr. Anil Kapoor and the team of 24 and Colors TV. I'm excited. What else can I say? I'm really, really happy and excited. Personal life, family, and you give time to everything. Has a time. Now kids are older. I can give my time to work and focus on work. I love what I do. I was never going to actually leave it. I needed a break to concentrate on kids and family, so I did it for that time. And now I'm back, and I'm here to stay. This is just the tip of the iceberg. Lovely to see you. Bye. Good evening. Have a wonderful evening.
heads up. Sapna, what do you want to say about 24 season 2? How much are you excited to see the season 2? I'm so excited. You know, it's always exciting when you get to watch yourself. So, agar 24 hours diya jaye kuch karne ke liye, kya change karna chahenge hamare? Sorry? Agar aap 24 ghante diye jaye aur bola jaye kuch kar dijiye desh ke liye, country ke liye, to kya karenge? Saaf kar do. Please, roads. Clean the roads. Clean everything. Clean the air as much as you can. Please, it affects us, especially our skin. Right now, I don't want to share it. I'll share it when I can share it. A couple of documentary features and things like that, festival movies. And 24 for now, that's what we're focusing on. Yay. Thank you. Please watch it. I'm still yet to announce what I'm doing next. I am doing a festival feature called Born into Brothels, which is the festival adaptation of the Oscar-winning Born into Brothels documentary. So that's coming up first, and everything else I'll let you know. Thank you. सवाल पूछेगा? एक्साइटेड हूँ, और एक्साइटेड हो गया हूँ क्योंकि हमारी टीम भी आ गई हमारे साथ. हाँ बोलिए, तो कैसा लग रहा है 24 के साथ जुड़कर? माइक्स ऑन. आई एम सुपर एक्साइटेड बिकॉज ऑब्वियसली इट्स वेरी वेरी, जैसे हम लोग शूट कर रहे थे तो मैंने एक चीज़ नोटिस की कि जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है फॉर बींग चार्ज ऑफ द इंटायर नेशन एंड द रिस्पॉन्सिबिलिटी एज अ कॉप, एज अ पुलिस मैन, तो वो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी हमें रखनी थी, तो वो रखी है इसमें. एंड दे वी गेट अ लॉट ऑफ टेक्स एंड दीज गाइज जस्ट गेट वन टेक, सो माई सल्यूट टू एवरी वन. सॉरी, क्या होते हैं? मैंने तो नहीं लिया, तो मुझे तो पूछ ही नहीं सकते. हाँ, बहुत शुक्रिया, नमस्ते. एक्चुअली कॉन्सेप्ट उसका ऐसा है कि सिचुएशन ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है, तो अगर किसी को ब्राइब देना हो ताकि उससे ना इन्फॉर्मेशन निकाली जाए और उसको वापस जेल में डालना हो, तो वो किया है हमने. 24 से देखना चाहिए बिकॉज इस टाइम इट्स बिगर, बेटर, और स्टोरी एकदम दमदार, इसलिए देखना चाहिए. एंड इट्स अ रिफ्रेशिंग चेंज, इतनी बड़ी ऑनसेंबल कास्ट है तो इसलिए देखना चाहिए. थैंक यू.